पति मिलन की विधि बताऊं, सुन सुरता चतला के सतपुरुष से कर ले सगाई, गुरु बिचौला बना के। पति मिलन की विधि बताऊं, सुन सुरता चतला के सतपुरुष से कर ले सगाई, गुरु बिचौला बना के। सत्संग बान बैठिए लाडो, दान की मेहंदी लाके, ये 500 गणे पैर सुहागन, सतनाम की